आपको जो भी टाइम तो मिलेगा नेक्स्ट वीक से ऑलमोस्ट रहता ना, शायद आपका केमिस्ट्री का लास्ट लेक्चर है अभी सर का, कल अजय सूर्य सर खत्म करेंगे, सैटरडे मैजिक सर विल कंप्लीट, पार्थ सर का सिर्फ वो 2-3 पार्ट बाकी है, आई एम ऑलमोस्ट डन आ रहा है, खाली वो डाइफ्रेशन का थोड़ा सा पार्ट रहेगा, छोटा मोटा एक आधा लेक्चर बाकी है, उसको भी अगर कंसीडर करने बैठे तो हो गया, तो आपका तो बहुत कुछ बाकी है। So almost maths will be completed in 2 days ना, so almost हो चुका है, एक दो लेक्चर बाकी है, that is something which you can manage. I hope अभी पढ़ाई शुरू करने वाले नहीं, ऑलरेडी कर चुके हो, बोले थोड़ा या ज़्यादा पर कर चुके हो, and still you have a good amount of time, अगर आप concentrate करके करते हो तो चीज़ें अभी भी it can be on track, अगर आपने पहले थोड़ा बहुत करके रखा है तो स्क्रैच से स्टार्ट करोगे that is going to be a huge problem, अगर आप कर पाए तो उससे अच्छी कोई बात नहीं समझ आ रहा है, बट लास्ट यही कहूँगा कि यूटिलाइज द एडवांटेजेस यू हैव टू द फुल पोटेंशियल, ये चक्कर में मत रहना, देखो टीचर का, मैं फिर से कहूँगा टीचर का स्वभाव, टीचर का नेचर आप नहीं बदल सकते, पर यू हैव टू बी सेल्फिश इनफ कि ठीक है सामने वाला बड़बड़ कर रहा है, फालतू बातें कर रहा है, चाहे वो उसको करने दो, हमको भी समझता है, वो बात करने के बाद हमको भी रियलाइज होता है कि ज़्यादा ही कुछ सुना दिया गया, तो ठीक है वो चलते रहता है, गिव एंड टेक वाला रिलेशन है, पर आप ये चक्कर में मत रहो मेरे को ऐसा बोलते हैं, मेरे को ऐसा करते हैं, भाग रहता है, लेके डर रहे हैं, ये सब करते, गाली पड़ने का क्या फर्क पड़ने वाला है, बोलने वाला ना इंसान, करने वाला है क्या, मैं बोला आपको मुझे कुत्ता छोड़ूंगा, छोड़ दूंगा, आपको भी बड़ा कुत्ते से फटती है, ये सब जो है, ये सब जैसा जस्ट थिंग्स जो एक गुस्से में एक तरीके में इंसान बोल के चला जाता है, और वो भी बोल इसलिए रहा है क्योंकि आपका रिस्पांसिबिलिटी, ऐसा तो नहीं है कि रास्ते में आपको रुका लिया है, जानते नहीं करते नहीं और आपको चिल्ला रहे, पढ़ता क्यों दे रहे हैं, understand the situation behind it and the perception of a person who is telling you or talking to you about something, आप ईगो को मत लो, बुरा मत मानो चीजों का, और ना रहा है जितना ईगो पे लोगे, बुरा मानोगे उतना आपका ही नुकसान है, सो ठीक है गाली पड़ रही है, 4 बातें सुनने मिल रही है, क्या फर्क पड़ता है, सुन के निकल जाए, और मैंने कहा ना, एज लॉन्ग एज इट इज नॉट पर्सनल इट डजंट मैटर, समझ आ रहा है, सो नेक्स्ट 23 वाला देखो इंपॉर्टेंट मार्क करना, तो आपने 23 पे ध्यान देना, क्या दिया, क्वेश्चन नंबर 23 says a photon of energy E ejects a photoelectron from a metal surface whose work function is W naught. If electron having maximum kinetic energy enters into a uniform magnetic field of induction B in a direction perpendicular to the field and describe the circular path of radius R, then the R is given by, ये I think आप समझ सकते हो क्वेश्चन को, अभी किया था ना हमने, कौन सा क्वेश्चन था वो, इससे पहले सेम ऐसा ही है ना, बोलो R का फॉर्मूला क्या होगा, सेम ना वही, तो 23 में भी सेम फॉर्मूला आएगा, क्या होगा, R is equal to what, √2 N K अपॉन क्या, और काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, E माइनस, सही है ये, जिसको आप सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, चलो नेक्स्ट आगे, नेक्स्ट इज 24, तो 24 में आपको क्या पूछा है, नंबर ऑफ फोटॉन्स ना, आगे डायरेक्ट फॉर्मूला है ना, तो 24 में भी आप कैलकुलेट कर सकते हो, अभी ये सेम टाइप का क्वेश्चन बार-बार नहीं कैलकुलेट करूंगा, और फॉर्मूला क्या होगा, n इज इक्वल टू I लैम्डा उल्टा लिखा क्या मैंने, AD अपॉन क्यों बोलते हैं, एब्सेंट माइंड मेरी गलती को बिल्कुल रहती है, चलो आगे, n क्या है, I लैम्डा AD अपॉन x, सही है, चलो नेक्स्ट, तो इच्छा फटाफट कितने क्वेश्चन बाकी लिखने के, सारे बाकी है क्या, टोटल है इसका फटाफट लिखने का टाइम नहीं है, तो सारे finish it off fast,
हमारा बड़े क्वेश्चन के मजे ले रहे हैं। अरे मेरा फोटो मोबाइल जरा कैसा कर रहा है? मेरा मोबाइल है, डायरी लाया मोबाइल लाया। तो डायरी की वजह लेंस लगा दी। चलो हो गया ना ये? आ जाओ टाइप 2 किस पे है? डी ब्रोकली क्या दिया है 25 में एकदम फालतू नल्ला सा देखो। कल लिखा था आपने डी ब्रोकली को इसके बारे में लिखा था ना, कल के अपने सामने जो आए थे लोग। ये है हवाई रश्मि इसको हटा देगा। चलो ध्यान देना यहाँ पे क्या बड़बड़ कर रहे हैं। चलो क्या टेंशन यार। ट्वेंटी फाइव में क्या है? An electron of mass m when accelerated through a potential difference v has a d Broglie wavelength lambda. The d Broglie wavelength associated with the proton of mass m accelerated through the same potential difference will be. चलो अभी किसका मास कितना दिया है? प्रोटॉन का मास कितना दिया है? कैपिटल एम ना, और इलेक्ट्रॉन का कितना है? स्मॉल एम ना। ये देखो शुरू हो गया नहीं खत्म हो गया है। लैम्डा का फॉर्मूला क्या है? h अपॉन 2m ना। बोले ये किसके लिए होगा? इलेक्ट्रॉन ना। प्रोटॉन के लिए चार्ज सेम होता है, चार्ज सेम होता है प्रोटॉन का, इलेक्ट्रॉन का माइनस, प्रोटॉन का अमाउंट ऑफ चार्ज कैसा है? सेम 1.0 माइनस 90। तो बोले इसके लिए h कांस्टेंट, खाली मास बदल जाएगा ना। यहाँ पे मास कितना हो जाएगा? कैपिटल एम, तो ev रहेगा। अगर आपको रेशियो लेना तो लैम्डा ऑफ प्रोटॉन अपॉन लैम्डा ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा? h अपॉन रूट ऑफ 2me। सही है? पूरा h गया तो लैम्डा ऑफ प्रोटॉन क्या होगा? m अपॉन कैपिटल F इनटू व्हाट? हाँ सही है, क्लियर है? तो दस मिल जाए। ऑप्शन कौन सा है? ए। सही है? चलो नेक्स्ट आगे। ट्वेंटी सिक्स सेम ही है ना? अरे वैसा ही है, खाली पोटेंशियल डिफरेंस कितना है? 9 वोल्ट ना। सेम ही है, सेम है 25 लिख दो आप। यही फॉर्मूला है, लैम्डा इज इक्वल टू h अपॉन 2m। कर सकते हो ना मुझसे? सेम एज 20। और नेक्स्ट इज 27 28। चलो 27 28 ट्राई करिए फटाफट। कितने क्वेश्चन है पीछे? क्या बोला फिर से? चलो 27 28 सॉल्व करना है, बैठ के देख रहे खाली क्वेश्चन को।
बोले 4 लाइन का अच्छा लग रहा है, 3 का है, सॉरी। आंसर निकालो फटाफट। बात नहीं करने बोला है भाई आपको।
आ गया। चलो लिखो, लिख डालो, खत्म कर डालो। डी ब्रोगली वेवलेंथ एसोसिएटेड विद अनचार्ज पार्टिकल, लिखना है। किधर लिखोगे, छाती पे? डी ब्रोगली वेवलेंथ एसोसिएटेड विद अनचार्ज पार्टिकल। डी ब्रोगली वेवलेंथ एसोसिएटेड विद अनचार्ज पार्टिकल। बोलो, अनचार्ज पार्टिकल किसका नाम याद आ रहा है? अनचार्ज सुन के वेरी गुड। तो लैम्डा ऑफ न्यूट्रॉन, डी ब्रोगली वेवलेंथ ऑफ न्यूट्रॉन, चुपचाप कॉपी करने का। क्यों आया, किधर से आया? तो लैब में एक्सपेरिमेंट करके आया। ज़्यादा तुमको मस्ती है जानने का तो निकलो फटाफट। योगा ई है, दिस इज एनर्जी, दिस इज थर्मल एनर्जी ऑफ न्यूट्रॉन्स, थर्मल एनर्जी ऑफ न्यूट्रॉन्स। और अगर आपको पता होगा ना ये, तो न्यूट्रॉन का थर्मल एनर्जी जो होता है, आपने केटीजी में सीखा हुआ है, इट इज 3/2 केवी, 3/2 पढ़ा ये फॉर्मूला आपने? ऐसे ही पढ़ते रहो, आगे बढ़ते रहो लाइफ में, सही है? तो ये फॉर्मूला निकाल सकते हो ना अभी? तो देखो 28 में आपको यही वाला फॉर्मूला, देखो यही पूछा है ना? ये नहीं पूछा है, और पूछा है, हो गया ये तो। नहीं, आपको ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा। केवी का वैल्यू क्या होता है? 1.38 into 10⁻23, बराबर नहीं बोला ना मैंने? वही है। आप यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करोगे ना, आपको ई का वैल्यू मिलेगा। ये 3/2 into 1.38 into 10⁻23 into t ना, यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करोगे, तो सॉल्व करोगे इन टर्म्स ऑफ t आंसर आएगा, वही आपका वहाँ का आंसर। तो चलो आप लोग फॉर्मूला लिख सकते हैं, कैलकुलेशन आप करोगे, मैं नहीं। हो गया, हो गया, हो गया। हेलो, कौन सा है? 28 ना? अरे पेंसिल से क्यों लिख रही हो? नहीं है पेन तो मैं मर्डर करने के लिए 29 and 30। 29 में क्या फालतू क्वेश्चन दिया, देखो जरा। करो क्या, मैं तो देख रहा हूँ आस्ते-आस्ते। 29 30 फटाफट खत्म कर दो। देखो ये दोनों जो क्वेश्चन है ना, इट इज बेस्ड ऑन, और हमने क्या बोला था, हर एक पार्टिकल के साथ इस दुनिया में मैटर वेव होता है ना, उसका वेवलेंथ क्या होता है? डी ब्रोगली वेवलेंथ ना। तो 29 30 इज बेस्ड ऑन दैट ओनली। कोई पार्टिकल मोशन कर रहा है तो उसके साथ क्या है? मैटर वेव। चलो आ जाओ, खत्म कर दिया। 29 30 पे अटेंशन। क्या दिया है? इलेक्ट्रॉन, अरे इलेक्ट्रॉन वापस आ गए। इनिशियल वेलोसिटी कितना दिया इसको? v नॉट आई कैप ना, और इलेक्ट्रिक फील्ड कितना दिया? e नॉट j कैप, यस और नो? लैम्डा नॉट कितना दिया? h अपॉन m v नॉट। देन द डी ब्रोगली वेवलेंथ एसोसिएटेड ऑफ d आफ्टर टाइम t ना। चलो, इलेक्ट्रिक फील्ड चार्ज पार्टिकल पे क्या था? फोर्स, और वो फोर्स क्या होता है? F इक्वल टू q ना। F इक्वल टू व्हाट? q e, यस और नो? हो गया बराबर ना सर? कुछ हो रहा है तो बोलो, हम रिस्पांसिबिलिटी नहीं लेंगे उसकी। हाँ, क्या बोल रहा था मैं? किसको बोल रहा था? क्यों?
आ जाओ देखो यहाँ पे हमको क्या पूछा लैम्डा पूछा ना क्या पूछा पहले लैम्डा कितना था लैम्डा नॉट ना अब कितना हो जाएगा वो पूछे बोलो इसका वेलोसिटी कौन सा डायरेक्शन है एक्स डायरेक्शन है ना v नॉट और फिर उसका जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कौन सा डायरेक्शन में बोलो वो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या लगाएगा फोर्स ना और फोर्स की वजह से क्या आएगा एक्सेलरेशन ना क्या आएगा एक्सेलरेशन देखो क्वेश्चन नंबर 29 में v v नॉट I क्या है बोलो ये कौन सा डायरेक्शन में x और उसका लैम्डा नॉट पहले जब वो ये डायरेक्शन चल रहा था तो उसका लैम्डा नॉट कितना है फिर क्या लगेगा y एक्सिस पे इलेक्ट्रिक फील्ड है ना e क्या दिया है e नॉट तो बोलो इसकी वजह से क्या आएगा एक्सेलरेशन आएगा कि नहीं आएगा जो डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड बोलो इलेक्ट्रॉन है ना क्या है इलेक्ट्रॉन तो बोलो फोर्स कितना लगता है सेम डायरेक्शन के ऑपोजिट डायरेक्शन मतलब j के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स कितना लगेगा माइनस j ना पर है तो j के अलोंग ही ना हमको माइनस प्लस की जरूरत नहीं है किसके अलोंग है वो j तो बोलो इसकी वजह से जो एक्सेलरेशन आएगा इसकी वजह से जो फोर्स कितना होता है F q e और एक्सेलरेशन क्या आएगा q e by m ना पर ये भी कौन सा डायरेक्शन होगा j क्या किसका होगा माइनस आएगा पर यहाँ पे मैग्नीट्यूड की बात हो रही है तो माइनस नहीं लेगा स्क्वायर हो जाएगा सही है क्लियर है ये आर यू एबल टू अंडरस्टैंड दिस हेलो बोलो ये एक्सेलरेशन किसके अलोंग है y एक्सिस ना आपका पहले वेलोसिटी किसके अलोंग था अब एक्सेलरेशन किसके अलोंग लगा तो देयर विल आल्सो बी अ वेलोसिटी अलोंग y एक्सिस ना अलोंग क्या y एक्सिस और वो वेलोसिटी आप कैसे निकालोगे बाय दिस एक्सेलरेशन कांस्टेंट ना तो यू विल यूज व्हाट काइनेमेटिक कौन सा वाला v u + x टाइम से कंपेयर करना है ना नहीं समझा तो बोलो vy क्या होगा vy एक्सेलरेशन किसके अलोंग है y इलेक्ट्रिक फील्ड किसके अलोंग है y तो वेलोसिटी जो डेवलप होगा फॉर द चार्ज पार्टिकल वो भी किसके अलोंग होगा y तो x पर ऑलरेडी है पर अभी किधर डेवलप होगा y नहीं समझा बोलो y के अलोंग क्या होगा vy बोलो uy तो 0 है ना इज देयर एनी वेलोसिटी अलोंग y एक्सिस इनिशियली तो ये क्या होगा 0 प्लस a कितना है a into t ना तो vy कितना आया QE/mt सही है तो बोलो ये क्या है vx ये क्या है vy मतलब ऐसा होगा ना ये ऐसा ये vx है ये vy है तो बोलो आपको क्या लेना पड़ेगा इसका रिजल्टेंट ना क्या लेना पड़ेगा इसका रिजल्टेंट तो बोलो रिजल्टेंट क्या होगा √vx स्क्वायर कितना vx स्क्वायर प्लस समझता है आपको कि नहीं समझता है वो आप लोग यहाँ पे बोलो क्या हो जाएगा फिर बोलो v will be what vx कितना है v नॉट स्क्वायर प्लस क्या बोलो ना क्या है v स्क्वायर m स्क्वायर g स्क्वायर सही है ये चलो अभी आगे या ऐसा ले लो अब एरो को घुमा दो इधर अभी मैंने सब्स्टिट्यूट किया इसको तो बोला नया लैम्डा क्या हो h/mv ना तो h/ बोलो m into v था क्या ऐसे इसमें v नॉट स्क्वायर कॉमन ले सकता हूं मैं तो v नॉट बाहर आएगा ना क्या बाहर आएगा v नॉट तो इधर क्या आएगा 1 प्लस बोले यहाँ पे v नॉट था क्या नहीं रैशनलाइज करना पड़ेगा ना तो डिनोमिनेटर में क्या आएगा v नॉट आएगा ना अरे न्यूमरेटर तो भारी है ना क्या आएगा डिनोमिनेटर में क्या आएगा v q स्क्वायर e स्क्वायर t स्क्वायर अपॉन क्या v नॉट सही है ये बोलो h/mv नॉट क्या होता है लैम्डा नॉट ना h/mv नॉट क्या होता है लैम्डा नॉट मिल गया ना आंसर कौन सा होगा ऑप्शन जो भी है सी ना क्या आंसर होगा इसका समझाइए क्लियर है 30 वाला खुद से करने का आज मैं बता दूं बैठूंगा चलो होमवर्क सिंपल क्वेश्चन है वो सिर्फ क्या यूज करना है काइनेमेटिक इक्वेशन ना आपने ऑब्जेक्ट को ऊपर से रिलीज किया है तो बोलो इसका हाइट क्या होता है यू क्या होगा 0 ना तो हाफ gt स्क्वायर ना इधर कैलकुलेट ये तो v निकालना पड़ेगा v u + at से तो v स्क्वायर = u स्क्वायर + 2 तो आपको v मिलेगा फिर लैम्डा h/m
So लिख के रखना होगा फॉर्मूला 30 b square is equal to u square plus 2x ये 28 है और ये 29 है, दिखा है आपको, देख सकते हो। ये कौन है 30 b square इक्वल टू u स्क्वायर, ये b इक्वल टू u प्लस 8 है तो b स्क्वायर इक्वल टू u स्क्वायर प्लस 2x और फिर वहां पे आपका u क्या होगा 0, आपको वहां से ना v मिल जाएगा, v वेलोसिटी चाहिए ना, फिर लैम्डा क्या होगा ऐसे कौन आपको t प्रॉब्लम मिल जाएगा, आया ना, तो लिख के रखना वहां पे आगे v मिलेगा यहां से, फिर लैम्डा क्या होगा ऐसे कौन एम, यू विल गेट द आंसर। अरे आ जाएगा, हेलो सही है, उम्मीद में होकर छोड़ दूंगा। मैं सब सोच के आता हूँ घर पे से 7:30 तक कैसे लेके जाना है, कुछ बाकी था हमारा कभी नहीं दो मेरा सीन छोड़ दो बोल के तो आओगे। चलो आगे, अब हमारा डायरेक्शन वाला पार्ट बाकी था थोड़ा, देखो होगा क्या, अभी नहीं करेंगे तो एक एक्स्ट्रा दिन आना पड़ेगा ना, आगे आना तो पड़ेगा ना, तो है ना अभी टाइम, एक दिन खास नहा के आना पड़ेगा। तो लड़कों का तो भी सही है, नहाए बिना ऐसी उठ के पैजामा जाओ पहन के क्या पढ़ा रहे हाँ काम सही ना, कितना जाए उठा सुबह कितने बजे उठा आज 5 बजे, रोज 5 बजे उठ रहा है तू, आजू बाजू वाले कुछ बोल नहीं रहे क्या, शक हो गया उनको, रोज क्या कर रहे हो कैसे 5 बजे उठ रहे हो तू इसको देखने के लिए क्या 5 बजे उठता है कि नहीं 4 बजे उठता है, तो बस सो जाता है कितने बजे नहीं सोता, अभी यार कितने बजे सोएगा 11 खत्म कर दिया भाई, काशी में उठा के खत्म, अब मेरा क्लिक करेगा थोड़ा मेरे को दे देना रहमतुल्लाह मेरे नाम से, बाकी सब ले लेना। चलो आगे बढ़े, निकालो फटाफट निकालो, उम्मीद मत रहो, मैं भी हैरान उसको पढ़ा करना तो पड़ेगा, बंद करो।